आज हम जानेंगे आईसोटोपस के बारे में आईसोटोपस का मतलब यह होता है कि जो atom होते हैं सेम एलिमेंट के उनके number of electrons सेम होते हैं मनलब सेम अटामिक नमबर होता है बढ़ डिफरेंट मास नमबर कुछ एक्जामपल दो आइसोटोपस के फिर आइसोटोप के एक्जाम्पल होगा है हाइड्रोजन का जैसे H1H, H1, H1, H12, H13 अब इनका नाम जो है आपको ढून के उझे बताना है ठीक है एक बार रीड करते हैं फिर और जादा एक्स्प्लेइन करेंगे ठीक है तो कह लिखा है, the atom of the same element तो same element कुन सा था? Hydrogen having the same atomic number अब आप जानोंगे atomic number क्या होता है इसके बारे में भी मैं आपको बदाऊंगा और पता है तो comment करके मुझे बताईए ठीक है? जिनके same atomic number होते है बट different mass number होता है अब ये mass number क्या होता है? ये भी आपको पता चलेगा इससे पहले अगर नहीं पता मतब पता दूँगा मैं इसके बाद और पता है तो comment करके मुझे बताईए are called isotopes ठीक है? एक atom के अंदर तीन sub atomic particles पते हैं कौन-कौन से? electron, proton, neutron neutron, ये तो पता ही होगा तो अब मैं समझाता हूँ फिर से एक atom of element जैसे hydrogen atom उसमें कभी same one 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 same atomic number हो रहा है बस किसी में one one atomic one mass number है किसी में two mass number है किसी में three mass number है ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि number of neutron सब में different है और एक और चीज़ बता देता हूँ number of electron और जब number of proton होता है एक atom में दोनों equal होता है ठीक है? proton और neutron के बारे में होता देता है जो neutron होता है वो एक negatively charge particle होता है और जो proton होता है एक positively charge particle होता है और neutron जो होता है एक neutral charge particle होता है जिसमें कोई charge नहीं है बस उसका mass होता है ठीक है? चलो फिर यही पर हम अपनी class खदम करते हैं छोड़ा topic ले लेके explain जादा करेंगे तो कोई doubt हो तो comment करके मुझसे बताईएगा इसके बाद आपका आएगा iso bar फिर isotons फिर resistance फिर बहुत सारी चीज़ आते रहेगी और इससे पहले की भी बहुत सारी छोटे छोटे topic देखिए और अपने brain को expand की जे टमों से physics, chemistry, bio, math, ck so bye-bye and have a nice day